ये तो चिकन वो तो क्या कर बहुत रहा है? स्पाइसी है। ओहो। अरे वाह, टोबो थोड़ा मुझे खिला दे। मम्मा, मुंह में पानी मेरा आ क्या है गया। ना कि मैं चिकन खाने में किसी को पार्टनर नहीं बनाता। मना कर दिया। अच्छा, हाँ भैया, मेरा पार्सल आ गया, मैं अभी आता हूँ। पार्सल आ टोबो तो गया। गया। अरे वाह, ये चिकन तो सच में बाप स्पाइसी है। रे। इसे खाने में तो बहुत मजा आ रहा है। लेकिन ये क्या, चिकन खत्म हो गया और टोबो आता ही होगा। अब बेटा अब मुझे टोबो टोबो क्या के लिए होगा? दूसरा चिकन बनाना पड़ेगा। और मैंने चिकन बनाने के लिए मुर्गा पकड़ ही लिया। मैं जल्दी घर जाता हूँ वरना चिकन मम्मा खा जाएगी। वो आता ही होगा। मैं अपने घर आ ही गया। अब क्या होगा? मैं आ गया। मम्मा, आपने मेरा चिकन तो नहीं खाया? टोबो मैं क्यों खाऊंगी? मैं तो अपने फोन में सीरियल देख रही थी। तुझे भी दिखाती हूँ। मम्मा, मुझे नहीं देखना, मैं तो अपना चिकन खाऊंगा।